खाने से रिलेटेड, फूड एंड न्यूट्रिशन से रिलेटेड मुझे नहीं लगता हमारे बच्चे ने बहुत ज़्यादा टैंट्रम्स थ्रो करे हैं। मैंने देखा है, मैंने सुना है कई कपल्स को दैट आई मीन आई हैव पर्सनली सीन इन माय फैमिली ऑल्सो, बच्चे काफ़ी टैंट्रम्स थ्रो करते हैं। बट लगी हमारे बच्चे ने कभी इतने टैंट्रम्स थ्रो नहीं करे खाने ना फूड एंड न्यूट्रिशन से रिलेटेड। हम वी मेक श्योर कि जब हम खाने बैठें तो उसका भी चेयर सेटअप करते हैं उनके साथ, और जब हम खाते हैं तो शी ऑल्सो हैव फूड विद अस। सो मुझे नहीं लगता फूड एंड न्यूट्रिशन में हमारे बच्चे ने हमें ज़्यादा परेशान करा है।